सो है गाइस, मेरा नाम है दीपक एंड यू वाचिंग कैरी ऑन एक्सप्लोरर। सो आज हम कुछ ऐसी चीज़ अनबॉक्स करने वाले हैं जो बहुत ही फेमस है यूट्यूबर्स में और मेनली यूज़ होता है अनबॉक्सिंग के लिए। सो बने रहिएगा इस वीडियो में, और अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो फटाफट से जाइए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि सारे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आप सबको मिलते रहे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। जय हिंद दोस्तों। तो मैं आज अनबॉक्स करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग टेबल। तो आप भी कह रहे होंगे अनबॉक्सिंग टेबल क्या है। सो इट इज़ द फेमस यूट्यूबर अनबॉक्सिंग टेबल। सो फटाफट से इसे अनबॉक्स करते हैं। वन ऑफ द बिगेस्ट अनबॉक्सिंग है मेरे चैनल पे। तो आप सब समझ ही गए होंगे या आगे आने वाली वीडियोस में ये यूज़ होने वाला टेबल। तो पूरा देखिएगा, और अगर आप स्टूडेंट हैं, प्रोफेशनल हैं, या आप कोई टेबल ढूंढ रहे हैं तो आप सबके भी बहुत काम आ सकता है ये। और अफोर्डेबल है और जाने माने ब्रांड की तरफ से आता है और काफ़ी अच्छा सॉलिड डिज़ाइन है। तो फटाफट से करते हैं, चलिए इसकी अनबॉक्सिंग।